हेलो गाइस, आज की वीडियो आपके लेकर आए हैं ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट्स मोड ऑन कैसे करें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। फ़ोन की सेटिंग ओपन करने के बाद गाइस आपको साउंड का ऑप्शन आएगा, साउंड ओपन कर लेना है। साउंड ओपन करने के बाद गाइस आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद जैसा आपको ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट्स का ऑप्शन आएगा, इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट्स हमारा ऑफ है। तो ऐसे ऑन करने के लिए जो आइकन है, आइकन पे क्लिक करते साथ ही हमारा ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट्स मोड ऑन हो जाएगा। तो अगर मैं इस पर क्लिक करा, अभी हमारा ईयर कस्टमाइज साउंड इफेक्ट ऑन हो जाएगा। तो क्या इसमें कुछ सेटिंग्स भी है। सैम्पल साउंड प्रोफाइल यहाँ पे अंडर 30 ईयर्स ओल्ड के लिए, 30 to 60 ईयर्स ओल्ड के लिए, अबव 60 ईयर्स ओल्ड के लिए आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।